तो मैं आज डिटेल में आपको बताने वाला हूं कि क्यों इसे मैंने नंबर 1 की पोजीशन दी थी और क्यों ये एक बहुत शानदार ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है। मेरा नाम है विनीत मल्होत्रा और आज मैं आपको इस वॉशिंग मशीन का एक ट्रू व्यू दिखा रहा हूं। ट्रू व्यू यानी ट्रू रिव्यू जो मैं आपको दिखाता हूं ये आपको कोई और नहीं दिखा सकता YouTube पे, क्योंकि इन प्रोडक्ट्स को पहले मैं खुद खरीदता हूं। ये गवर्नमेंट की गाइडलाइंस भी हैं कि मैं आपको बताऊं और मैं आपको जनरली वैसे ही बताता हूं कि इसे मैंने खुद खरीदा है। किसी ब्रांड ने मुझे पैसे नहीं दिए इस वीडियो को बनाने के लिए और मैं इस